तो हे हाय गाइज, मैं एक न्यू प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ गाइज। और यार आप लोगों को मैंने सोचा यार इस प्रोडक्ट को यार अनबॉक्सिंग करके ज़रूर दिखलाऊँ यार, क्योंकि बहुत ही यार मस्त और यूनिक प्रोडक्ट है गाइज। और देख सकते हैं मैं किस तरीके से इसे मैं ओपन कर रहा हूँ, जो कि इसकी पैकिंग यार बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से पैक किया गया है। जो कि इसे देख सकते हैं कितना मुश्किल हो रहा है इसे ओपन करने में, मतलब कि इसके अनबॉक्सिंग करने में। जो कि गाइज मैं यह प्रोडक्ट यार कोई भी प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करता हूँ यार अपने यूजफुल के लिए करता हूँ। ऐसा कुछ नहीं कि जो मार्केट में न्यू आया मैं उसी की अनबॉक्सिंग करता, ऐसा कुछ नहीं है। और गाइज ये देखिए कितने मुश्किल से यार ये खुल रहा है लाइटर, और जो कि आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिक लाइटर है, बहुत ही यार ज़बरदस्त यूज होने वाला है। जो कि इसमें मतलब कि एलपीजी गैस या जो भी है इस तरीके से नहीं चलेगा, इलेक्ट्रिक है, ये चार्ज से चलेगा। आप देख सकते हैं कैसा यार मस्त दिख रहा है और कितना ज़बरदस्त प्रोडक्ट। ये देखिए मैं इसे अभी आप लोग को ऑन करके दिखलाता हूँ। ये देखिए कैसे जल रहा है यार गाइस, देखिए कितना ज़बरदस्त तरीके से यार स्मोकिंग या इस तरीके से कुछ भी यार मतलब कागज़ वगैरह वगैरह से मतलब कुछ भी आप चला सकते हैं। ये देखिए मैंने अपने पावर बैंक से इसे मैं चार्ज करके दिखलाता हूँ कैसे मतलब चार्ज होता है। या 30 मिनट चार्ज करने पर 2-4 दिन आराम से गाइस चल जाएगा। और ये देखिए चार्ज हो रहा है, आपको दिखला दे रहा हूँ ब्लू लाइट इसमें जल रही है, जो कैमरे के सामने मैं कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। एकदम बहुत ही मस्त प्रोडक्ट है गाइज। और आप इसे जिसे बाय करना होगा लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहाँ से आप चाहे तो बाय कर सकते हैं इस प्रोडक्ट को। और गाइज बहुत ही यार यूजफुल होने वाला है। वैसे भी यार मैं लाइटर या मेरे यूजफुल के लिए कुछ है नहीं, मैं अपने दोस्तों के लिए मैंने इसे परचेज़ किया था, लेकिन यार सोचा मैं इसको आपकी अनबॉक्सिंग करा ही देता हूँ आज इसकी।